सो हेलो गाइस, बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज मैं और एक नए वीडियो में स्वागत है। तो गाइस आज का वीडियो मेरा ये होने वाला है नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले तो आप लोग ये सुनो, मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। अरे बाप रे। तो गाइस आप लोग तो ये सुन ही लिए होंगे। तो गाइस अब मैं इसके बारे में बात करने वाला हूँ कि इसको डाउनलोड कहाँ से करना है और इसे चैनल भी मोनेटाइज कर दो, ठीक है। तो मैं अभी वही वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको तो सबसे पहले क्या करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको चलना है गूगल पे, ठीक है। गूगल तो सबके फ़ोन पे होता है, तो गूगल में आप लोग को चलना है, ठीक है। गूगल में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट्स, ठीक है। ये सर्च करने के बाद इस पर आपको क्लिक कर देना, ठीक है ना। मैं मतलब सर्च कर दे रहा हूँ और यहाँ पे पहले नंबर वाले पे क्लिक करना है आप लोग को सिंपली। और फिर यहाँ से आप लोग अपने मन से भी कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जस्ट लाइक सर्च कर लेता हूँ, मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था, ठीक है। तो मैं सर्च कर लेता हूँ गाइस, मैं सर्च अभी कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सर्च कर लिया तो ये आ गया। तो इस पे आप मतलब सुन भी सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद उसमें लिखा हुआ पे क्लिक करना, ठीक है। फिर उस पर डाउनलोड का ऑप्शन एक आएगा, तो उससे आपको डाउनलोड कर लेना सिंपल, ठीक है ना। तो डाउनलोड होने के बाद तो आपको सिंपल मतलब कोई सा भी डिफरेंट है तो आप लोग कर सकते हो। उसके बाद आपको कैपकट में तो वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे साउंड वाले आइकन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो आपको जहाँ पे भी ऐड करना हो आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो मैं सिंपली से यहाँ पे कर लेता हूँ ना। तो आपको साउंड वाले पे करके मतलब साउंड वाले पे क्लिक करना है, तो डिवाइस वाले पे क्लिक कर देना, ठीक है। ये देखो डिवाइस सेकंड नंबर पे आ गया और यहाँ से आप लोग वो डाउनलोड किए थे साउंड इफेक्ट तो आ जाएगा, ठीक है, इफेक्ट। तो उसके बाद मैं इसको कर लेता हूँ, लगा लेता हूँ, ठीक है। तो ये लग चुका है, ठीक है, ये लग चुका है। तो गाइस ये वीडियो आ जाएगा यूट्यूब पे, ठीक है ना। तो ये यूट्यूब पे वीडियो मैं डाल रहा हूँ इसलिए क्योंकि बहुत सारे भाई लोग कमेंट करते थे कि ये तो गाइस अगर आज का वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर देना, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।